दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। दोस्तों, सर्दी के मौसम में खांसी, जुखाम, कफ, बलगम इत्यादि समस्या आम समस्या होती है। दोस्तों, खांसी दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी और दूसरी बलगम वाली खांसी। दोस्तों, अगर समय रहते हुए आप इसका इलाज ना करें तो ये टीबी और अस्थमा का रूप ले सकती हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि खांसी की समस्या में या फिर कफ की समस्या में AWPL के कौन कौन से प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन करके दें जिससे आपको जबरदस्त रिजल्ट मिल सके और खांसी से आप हमेशा के लिए छुटकारा पा सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, खांसी की समस्या में AWPL का जो प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन दिया जाता है उसमें पहला प्रोडक्ट आता है कफ डॉग रस। साथियों, ये प्रोडक्ट गले में खराश, लंबे समय से कफ की समस्या, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, लंबे समय से खांसी की समस्या, सीने में कफ का जम जाना, सांस लेने में परेशानी, साथ ही शरीर के अंदर वात, पित्त और कफ को मेंटेन रखना, कफ से होने वाली सभी बीमारियों में लाभदायक होता है। साथियों, खांसी की समस्या में जो प्रोडक्ट दिया जाता है उसमें अगला प्रोडक्ट है इम्यूनो डॉग रस। साथियों, ये प्रोडक्ट रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, सिर दर्द, जुखाम, गैस, खुजली, अस्थमा, खांसी, पाइल्स आदि सभी समस्याओं में लाभदायक होता है। साथियों, खांसी की समस्या में AWPL का जो प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन दिया जाता है उसमें लास्ट प्रोडक्ट आता है पंच तुलसी ड्रॉप। साथियों, यह प्रोडक्ट 5 प्रकार की तुलसी का अर्क होता है जो बॉडी के इम्यून सिस्टम को ठीक करता है, बॉडी से टॉक्सिन को बाहर निकालता है और बार बार जुखाम का होना, खांसी होना, दूषित पानी से होने वाले रोग जैसे कि डेंगू, टाइफाइड, पीलिया, पेशाब में परेशानी, शरीर में खुजली, त्वचा में दाने होना, त्वचा रोग, गैस, पेट दर्द जैसी शरीर की 200 तरह की बीमारियों में लाभदायक होता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से खांसी की समस्या में आप AWPL के ये 3 प्रोडक्ट देकर बेहतरीन रिजल्ट ले सकते हैं। साथियों, उम्मीद करता हूं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ऑन कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट हमसे मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर दिए हुए नंबर पर हमें कॉल करें। धन्यवाद।